औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हकीम नासिर शाह। आसिफ अमीर अपने यूट्यूब चैनल में आप दोस्तों को खुश आमदीद। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे नज़ला ज़ुकाम के बारे में, तप और खांसी के बारे में। नाज़रीन, सर्दियों के मौसम में नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, तप, खुश खांसी, बलगमी खांसी, ये मसाइल बहुत ज़्यादा पैदा हो जाते हैं। और ख़ास तौर पर ये मसाइल जो हैं बच्चों में और बुज़ुर्गों में पैदा होते हैं, चूँकि इनमें क़ुव्वत मुदाफ़त की कमी होती है और ये सर्दी से ज़्यादा मुतासर होती हैं। तो बच्चों के लिए भी आप ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं, बुज़ुर्गों के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं, और नौजवान ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं जिनमें शदीद खांसी का मसला रहता है, नज़ला ज़ुकाम का मसला रहता है, या बुखार हो जाता है, या खुश खांसी का मसला है। तो बच्चों के लिए भी है, नौजवानों के लिए भी, और ख़ास तौर पर ये बुज़ुर्गों के लिए भी है। बुज़ुर्गों को ख़ास तौर पर सर्दी के मौसम में सर्दी लग जाती है, सर्दी की वजह से जो है उनमें नज़ला ज़ुकाम का मसला जो है ये पैदा हो जाता है। और सर्दियों में जो बच्चे होते हैं, जो छोटे बच्चे होते हैं, इनमें नमूनिया, तप, बुखार, नज़ला ज़ुकाम, खांसी, पसलियों का चलना, तो ये मसाइल बहुत ज़्यादा हो जाते हैं। सर्दी लगना शुरू हो जाती है, नाक से पानी बहना शुरू हो जाता है, तो उनके लिए भी आप ये नुस्खा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह जो बुज़ुर्ग या नौजवान हैं, इनमें कौन से मसाइल पैदा हो जाते हैं, नज़ला ज़ुकाम के साथ साथ खांसी, शदीद खांसी होती है, खुश खांसी हो जाती है, या बलगम वाली खांसी पैदा हो जाती है। उसके अलावा गले में खराश पैदा हो जाती है, गले में केरा जो है ये गिरने लग जाता है, गले के अमराज, हाजमे की खराबी पैदा हो जाती है। इसके अलावा बुखार जो है ये बुखार हो जाता है, तपने का मसला बन जाता है, पुरानी खांसी जो है ये वो पैदा हो जाती है। तो ये सर्दियों के मौसम में आम हो जाता है। अब ये जो नुस्खा है, सादा सा नुस्खा है, बिल्कुल आसान सा नुस्खा है, ये आपने जो है इस्तेमाल करना है। बच्चे भी इस्तेमाल कर सकते हैं, नौजवान और बुजुर्ग भी। खास तौर पर बच्चों और बुजुर्गों के लिए चंद दिन के इस्तेमाल से इंशाल्लाह नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बलगम, तप वगैरह, बुखार का मसला है, गले में जो गले के अमराज हैं, शदीद खांसी या खुश खांसी, बल्कि बुखार वगैरह, या इस तरह के जो मसाइल हैं इंशाल्लाह वो ठीक हो जाएंगे। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, मगर इससे पहले मैं आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, हमारा चैनल आसिफ अमीर अपने यूट्यूब चैनल लाइक शेयर जरूर कर दें। हमारे जो नया दोस्त है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूँगा वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब लाजमी कर दें, और साथ में बेल आइकन के ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक करेंगे तो हर वीडियो बर वक्त आपको नोटिफिकेशन में आपको मिल जाएगी। और आपने हमारे चैनल का विजिट भी जरूर करना। आप हमारे चैनल का विजिट करेंगे, आपको हमारे चैनल पर हर मार्क्स वीडियो मिल जाएगी। बच्चों के मराज है, जनाना मर्दाना पोशीदा मराज है, या बुजुर्गों के मराज है, अल्हम्दुलिल्लाह हर मर्ज की वीडियो हमारे चैनल पर मौजूद है। आपको, आपके किसी दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार को, किसी को भी कोई भी मसला है, कोई भी बीमारी है, तो आप हमारे चैनल का विजिट जरूर करें। इंशाल्लाह आपको आपके मतलूबा मर्ज की वीडियो हमारे चैनल पर जरूर मिल जाएगी। तो नाज़रीन, नुस्खे की तरफ चलते हैं। नुस्खे के इंतज़ार नोट कर आपने क्या करना है, दालचीनी 1 तोला, दाना इलायची खुर्द 2 तोले, पिपला मोल 4 तोले, तबाशी नुकरा 8 तोले, और मिस्री 16 तोले। अब ये चीज़ें आपने क्या करना है, इनको आपने अलग अलग कूटना है, ग्राइंड करना है, पाउडर बना लेना है, और आपने मिक्स करते जाना है। ये सारी चीज़ें आपने कूट कर मिक्स कर लेनी है, पाउडर बनाकर इसको आपने अपने पास महफूज कर लेना है। अब मैं आपको इसका तरीका इस्तेमाल बताता हूँ, आपने इसको कैसे इस्तेमाल करना है। अगर आपने ये बच्चों को इस्तेमाल करना है, तो बच्चों के इस्तेमाल के लिए आपने इसको कपड़े से छान लेना है, कपड़ छान कर लेना है। बच्चों के लिए आप कपड़ छान कर लें, और बाकी जो बुजुर्ग है या जो नौजवान है उनके लिए आप इस तरह मोटा मोटा कूटा हुआ तो भी चल जाएगा। अब इसको बच्चों के लिए जो आपने इस्तेमाल करना है, 1 चुटकी आपने 3 उंगली की चुटकी आपने पानी में मिक्स करके आपने इसको इस्तेमाल करना है। और उस पानी में आपने 1 चम्मच शरबत बनफ्शा भी इस्तेमाल करना है। मतलब 1 चम्मच शरबत बनफ्शा, 1 चम्मच पानी, और ये 1 चुटकी ये आपने सफ़ूफ है, ये आपने मिक्स करके बच्चे को पिलाना है। दिन में 3 बार, सुबह, दोपहर, शाम आपने ये इस्तेमाल करना है। उसके अलावा जो नौजवानों और बुजुर्गों में जो है, आपने क्या करना है, 1 गिलास पानी लेना है, बल्कि आधा गिलास आपने पानी लेना है, 4 चम्मच शरबत बनफ्शा शामिल कर लेना है, और आपने ये जो सफ़ूफ है ये 2 से 3 माशे, या 2 माशे या 3 माशे, मतलब जो चम्मच होता है, जो चाय वाला चम्मच हो छोटा, ये आपने आधा कर लेना, या इसका चौथा हिस्सा ये आपने फाँक लेना, और शरबत बनफ्शा वाला पानी आपने पी लेना। ये बुजुर्गों और नौजवानों के लिए भी दिन में 3 बार इस्तेमाल करवाना है, सुबह, दोपहर, शाम। बच्चों को पानी में मिक्स करके इस्तेमाल करवाना है, और ये जो बुजुर्ग हैं या नौजवान हैं, ये पानी में भी मिक्स करके इस्तेमाल कर सकते हैं, और वैसे फाँक लें और ऊपर से आप पानी पी लें तो भी ठीक है। चंद दिन के इस्तेमाल से इंशाअल्लाह के फजल करम से नज़ला ज़ुकाम, खांसी, बुखार, तप, बलगमी खांसी है, खुश खांसी है, या गले के अमराज हैं, गला खुश्क हो गया है,
انشاءاللہ یہ ٹھیک ہو جائیں گے. بہت ہی زبردست مجرب نسخہ آپ کے ساتھ شیئر کیا، بنا کے استعمال کریں انشاءاللہ فائدہ ہوگا. اس کے ساتھ جا چاہتے ہیں اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.